कोई बच्चा पतला होता है, कोई बच्चा मोटा होता है, कोई हेल्दी होता है, कोई कमज़ोर होता है। ये एक अल्लाह की दी हुई चीज़। हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। सो वेलकम टू माय चैनल। सो आज हार्ड टाइम था मेरे लिए कि मैं उस चीज़ पे मतलब आहिल को, मेरे बेटे को इस कदर खांसी होती थी कि मुझसे हैंडल नहीं होता था और वो रो देता था। मतलब कंटिन्यूस पूरा पूरा दिन उसको खांसी होती थी। मैं डॉक्टर्स के पास गई, मैंने डॉक्टर्स चेंज किए, बट सब दवा देते थे। एट टेम्परेरी टाइम वो ठीक होता था एंड अगेन वो खांसी चालू। वो टेम्परेरी भी टेम्परेरी ही रहा, मतलब वो खांसी जो टेम्परेरी दवा से बंद हो रही थी वो भी थोड़े टाइम तक ही रहा। फिर कितनी भी दवा पिला दो कोई फ़र्क नहीं, कोई फ़र्क नहीं, मतलब बिल्कुल फ़र्क नहीं। बस लाइक कि क्या है, मैं इतनी दवा पिला रही हूँ, इतना कुछ कर रही हूँ, मैंने डॉक्टर्स चेंज कर दिए, तो इसको प्रॉब्लम किस चीज़ की है। देन मैं वापस डॉक्टर के यहाँ गई और मैं बहुत रोते रोते मैं गई। अभी तो माँ, आप माँ हैं, पेरेंट्स हैं, तो आप समझ सकते हैं मेरी बात को कि इट्स नॉट इजी कि बच्चा तकलीफ़ में और आप कुछ कर नहीं सकते हो। तो मैं बहुत ही डिप्रेस्ड हो गई थी कि अल्लाह इसको क्या हो गया। बस रोते रोते मैं दुआ मांगती थी। ये अब 4 से 5 महीने मेरे बेटे को खांसी चली, एकदम गंदी वाली। मतलब अगर कोई सुन लेना तो उसको ऐसा लगता था कि वो सुन नहीं पाता था, और मैं उसको पूरा दिन देखती थी। मैं स्कूल भेजने से डरती थी, मैं ट्यूशन भेजना बंद कर दिया था कि मैं नहीं देख पा रही, वो कैसे करेगा एक्टिविटीज़ ये सब। और मैं सोच रही थी कि ऐसे कैसे चलेगा, इसको कोई चीज़ में आराम ही नहीं है। देन मैं डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने बोला कि मुझे डाउट है कि इसको एलर्जी है। तो मैंने बोला ठीक है। कितने सारे रिपोर्ट्स ऑलरेडी करवा चुके थे तो सब में नॉर्मल आया। उसकी टीबी की रिपोर्ट करवाई मैंने। मतलब मेरा बच्चा इतना खांसी से थक गया था कि वो हाथ दे देता था कि ठीक है मेरा रिपोर्ट करवाओ, ताकि पता चल जाए कि मेरे को क्या सिम्टम है। और खांसी महज 7 साल का बच्चा वो अपने आप को दे रहा है, वेन्स दे रहा है, मतलब खून लेने दे रहा है, ब्लड टेस्ट करवाने दे रहा है कि ठीक है मम्मा मुझे पता, अब मेरी खांसी ठीक तो हो जाएगी ना इन सब से। वो इतना हिम्मत करके वो ब्लड रिपोर्ट्स बार बार हर हफ्ते रिपोर्ट्स करवाए मैंने, हर हफ्ते। कोई कोई इलाज नहीं। एलर्जी, भाई इसको एक नॉर्मल रिपोर्ट कराया जिसमें डिटेक्ट हुआ कि इसे एलर्जी है, तो डॉक्टर ने बोला कि इट्स नॉर्मल एलर्जी है। तो मैंने बोला कि ठीक है, बट इसकी खांसी में कुछ तो फ़र्क है। चलो मैं नहीं बोलती कि एक दवा से तुम एकदम ही खांसी बंद रखो, इतना आइडिया है कि एलर्जी बहुत जल्दी नहीं जाती और बहुत तंग भी करती है। वो लाइक कि कुछ तो आराम मिले बच्चों को, कम से कम दवा पी के तो उसको आराम मिले, कि मैं दवा पिला दूँ तो वो राहत में रहे। फिर उन्होंने दवा दी एलर्जी की। फिर मैंने वो कितनी बॉटल्स खाली कर दी, 1 डेढ़ महीने में छोटी सी बॉटल दी थी उन्होंने सिरप की। मैंने इतनी, मैं फिर सोच रही हूँ कि 5 मिनट में खांसी बंद हो जाती थी, लेकिन मुझे रिपीटेडली डोज देना पड़ता था उसे। तो मैंने बोला कि ये कब तक, पूरी लाइफ तो मैं उसको दवा पे नहीं रख सकती। तो मैं फिर वापस डॉक्टर के यहाँ गई और मैंने बोला कि आप मुझे इतना बता दो कि इसको किस चीज़ की एलर्जी है, ताकि मैं वो चीज़ ना करूँ। एंड डॉक्टर ने भी बोला कि आप गेस करो, आप उसके साथ रहते हो, आप डाइट चेक करो, आप फलाना करो, ये करो। यार कैसे पता चलेगा? कोई चीज़ खाकर उसको फ़ौरन खांसी हो तो मैं समझ जाऊँ कि भाई ये खाया और इससे एलर्जी की खांसी हो रही है तो ये चीज़ नहीं खिलाएगी। उसको कभी भी हो जाती थी खांसी, सो रहा है तो सोते सोते खांसी, खेल रहा है तो खेलते खेलते खांसी, बात कर रहा था बात करते करते खांसी, और वो कंटिन्यू रह जाती थी 1 डेढ़ घंटा 2 घंटा। जब तक दवा ना पिलाओ तब तक वो कंटिन्यू होती थी। तो फिर कैसे पता चलेगा? डिस्कशन हुआ डॉक्टर से। देन मैंने बोला कि कोई ऐसी रिपोर्ट आती है जिससे मुझे स्पेसिफिकली पता चले कि एलर्जी इस चीज़ की है। तो उन्होंने बोला कि हाँ एक रिपोर्ट आता है लेकिन बहुत पेनफुल है, पूरे बॉडी में इंचेस बाय इंचेस उसे सुई लगाएंगे और कुछ कट करेंगे, आई डोंट नो कुछ तो बोला था उन्होंने। मैंने इतना पेनफुल, मैं महज 7 साल के बच्चे को इतना प्रेशर नहीं दे सकती, और कोई इलाज है? तो उन्होंने बोला कि नहीं। फिर घर में बात करी और मैं श्योर थी कि मुझे ये वाला रिपोर्ट नहीं करवाना है, क्योंकि ऑलरेडी उसका टीबी का रिपोर्ट हो गया, हर हफ्ते वो ब्लड दे रहा है, अब उसके अंदर क्या ही बचेगा। बच्चे के अंदर अभी तक खाना पीना खांसी की वजह से खा नहीं पा रहा है। इतना मतलब मैं इस चीज़ से
थक गई थी और मैं अल्लाह से रो रो के दुआ मांगती थी कि अल्लाह अगर तुझे कंटिन्यू ये तकलीफ़ रखनी है बच्चे पे तो प्लीज़ अल्लाह वो मुझे दे दे, वो उसके कुछ मत दे। मतलब मैं टोटली हार गई थी। और मेरे हस्बैंड इसके पापा भी एकदम समझ नहीं आ रहा था हम लोगों को कि करे क्या। जो घर का इलाज जिसने बोला है ना मैंने वो हर चीज़ करी। किसी ने बोला अदरक का रस शहद में मिला के दो, किसी ने बोला सूंठ खिलाओ, किसी ने बोला गुड़ और सूंठ खिलाओ। हाँ, वो उसको इतना गर्म पड़ने लगा ना कि उसके यूरिन में जलन होने लगी, सुसु करने से डरने लगा। अब इतना सारा प्रोसीजर होगा तो बच्चे की हेल्थ पे वो चीज़ आएगी आएगी। वो उसका वेट रिड्यूस होता गया, पतला होता गया एंड एवरीवन सेज पतला हो रहा है, इसको टीबी है। भाई रिपोर्ट्स करवा ली मैंने टीबी की, नहीं है उसे, नहीं इसे टीबी है। लोगों का काम है ना सिर्फ बोलना होता है, असल में जिस पे जो गुजर रहा है ना उसको ही पता होता है कि वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। देखिए ना प्लीज़ अपने सजेशंस अपने पास रखें, मत दें क्योंकि बहुत तकलीफ़ होती है। प्यार से बात करें यार, हर माँ हर पेरेंट्स हर गार्डियंस भागते हैं अपने बच्चों के लिए, हाथ पे हाथ धर के नहीं बैठते। मे बी मैं आई एम वेरी हार्श, मैं बहुत हार्श बोल रही हूँ, लेकिन उस टाइम पे मैंने सुना है कि तू तो फालतू में भागती है, रहने दे, खांसते खांसते बैठ जाएगा। अरे जानवर है, जानवर से भी मोहब्बत हो जाती है, जानवर खांसते खांसते बैठ जाएगा बच्चा। फिर मैंने होप छोड़ दी थी और मैं फिर से उसी डॉक्टर के पास गई और मैंने बोला कि प्लीज़ आप मुझे कोई और ऑप्शन हो तो बताएं। मेरी सास के साथ गई तो उन्होंने बोला हाँ एक ऑप्शन है ब्लड रिपोर्ट। उस टाइम पे मुझे उस डॉक्टर के ऊपर ना इतना गुस्सा आया कि इतने टाइम से वो सफ़र कर रहा है तब बोलने को समझ नहीं आया। दैन उन्होंने मुझे रिपोर्ट्स दी और रिपोर्ट्स काफ़ी कुछ 4 या 5 हज़ार की उन्होंने बोली थी डॉक्टर ने। फिर हम लोगों ने कॉन्टैक्ट किया और हमारे पास में जो लैबोरेटरी था उधर होती थी रिपोर्ट्स, तो हमने वहाँ पर करवाई और 2 सिरिंज भर के उसका खून लिया अहिल का और वो आराम से बैठ के दिया कि ठीक है मेरे को इस खांसी से राहत मिल जाएगी। उस बच्चे का पेन कितना होता होगा, उसको कितना गले में दर्द होता है कि सारे प्रोडक्ट्स बंद, चॉकलेट आइसक्रीम जो बच्चों का फेवरेट होता है सब बंद हो गया उसका। देन टर्माइट्स, डस्ट और उन सब चीज़ों से उसको एलर्जी आई और फिर हमने दवा कंटिन्यू करी। और जब ये एलर्जी आई ना मुझे बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें डॉक्टर ने थमा दी हाथ में, और वो चीज़ हाथ में लेकर है ना वाज लाइक बहुत थ्रोइंग में, क्योंकि मेरी मम्मी का अस्थमा रह चुका है और मैंने उनकी कंडीशन देखी है। और मैंने डॉक्टर से बोला था कि इसको अस्थमा है, मतलब ये एक्सेप्ट करना बहुत मतलब बहुत फील हो, मुझे बहुत डर लग रहा था यार मैं अपने बच्चे को कैसे वो करूँ अस्थमा। मेरी मम्मी को मैंने देखा हुआ है कि वो अस्थमा का अटैक आता था उन्हें, तो वो कैसी हालत में आ जाती थी, वो पंप के बिना कहीं नहीं जा सकती थी, वो कितनी चीज़ें नहीं खा सकती थी। तो उस लाइक यार अल्लाह, फिर ये चीज़ मैंने ये डॉक्टर ने मुझे दिया, ये स्पेसिफायर और ये पंप। अब मैं इतने टाइम से ये सब से जूझ रही थी ना, तो एक्सेप्ट करने में तो हार्ड था, बट आई एम लाइक ओके कम से कम इससे तो हील हो जाएगा, सही हो जाएगा, तकलीफ़ कम हो जाएगी या ख़त्म हो जाएगी। और मैंने बहुत टाइम तक इसको कंटिन्यू रखा, इतना कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा मुझे। सीरियसली मैं कुछ बढ़ा चढ़ा के नहीं बोल रही हूँ, लेकिन मुझे इससे फ़र्क नहीं लगा उसके अंदर। देन ये 2 चीज़ और वो ये वाली सिरप, मैं आपको नाम नहीं बताऊँगी क्योंकि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, कोई प्रैक्टिशनर नहीं हूँ, मैंने कोई ऐसी पढ़ाई लिखाई नहीं की है कि मैं आपको दवाएं सजेस्ट करूँ। मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ, शायद आपको कोई हेल्प हो, क्योंकि क्रॉनिक कफ मोस्ट ऑफ द बच्चों में देखा जा रहा है और इसका ट्रीटमेंट आप जल्द से जल्द ना एलर्जीज़ की रिपोर्ट्स करवा लो, क्योंकि डॉक्टर भी जल्दी डिटेक्ट नहीं कर पाते एलर्जी। मेरे केस में तो ऐसा हुआ कि डॉक्टर को भी टाइम लगे एलर्जी डिटेक्ट करने में, और मैंने पीडियाट्रिशियन को, ये डॉक्टर है स्पेशलिस्ट। ये जो दवाई है ये सिरप मैंने बहुत सारी ख़त्म की, इतनी ही आती है और कुछ 7.5 ml उसने बोला था, तो ये हार्डली 3-4 दिन चलती है। मैंने इतनी सारी बॉटल उसको पिलाई है और अभी भी मैं रखती हूँ कि बाई चांस उसको आ जाती है खांसी तो इमरजेंसी के लिए। प्लीज़ दवाएं बिना पूछे मत लें, प्लीज़ अपने डॉक्टर से
बात करें, ऐसे दवा ना लें, क्योंकि बच्चे नहीं एडजस्ट कर पाएंगे कोई हैवी डोज या कोई दूसरा डोज। ड्रग से भी बच्चों को एलर्जी होती है, तो उल्टा सीधा भी ना खिला दें दवा कि इसने बोला कि ये चीज़ बुखार की आप पिला दो, नहीं, उसको उस चीज़ से भी एलर्जी हो सकती है। एलर्जी इज़ वेरी बेकार चीज़ यार, हद है, अचानक कूद जाओ। तो ये सारी दवा मैंने कंटिन्यू करी, बट फ़र्क था नहीं। और मैं इस बार मेरा ऐसा नेचर्स लैब में जाना हुआ, तो वहाँ पे मैंने ऐसे ही रैंडम पूछ लिया। अब ना जल्दी दवाओं पे ट्रस्ट नहीं होता ना, नेचुरल दवाओं पे या हकीमी दवाओं पे हमें जल्दी ट्रस्ट नहीं होता, वेरीफाइड नहीं होती, यानी कि डॉक्टर्स हमें नहीं पता होते कितनी पढ़ाई है क्या है, हकीमी दवा का ऐसे ही दे देते पुड़िया बांध के। मेरा भी यही सोचना था, बट बहुत गलत थी मैं। फिर डॉक्टर पे ज़्यादा भरोसा होता है कि जो करेगा सही करेगा, तो हम स्टिक हो जाते हैं। तो वहाँ पे मैंने ऐसे ही रैंडम पूछ लिया कि भैया 7 साल के बच्चे को एलर्जी की खांसी है, ये है वो है। उन्हें मुझे बोला त्रिकटु चूर्ण पिलाओ, और मेरे पास है, मैंने इस बॉटल में भर के रखा है, इतने पैकेट में आता है। उन्होंने बोला त्रिकटु चूर्ण हाफ स्पून टाइप और शहद में मिक्स करके पिला दो, सब ठीक हो जाएगा। मैंने बोला जो दवाई चल रही है, तो उन्होंने बोला कि दवाई कंटिन्यू रखो, उसके साथ ये भी पिलाओ, धीरे धीरे एक टाइम आएगा कि तुम्हें वो दवा, मतलब जो सिरप वगैरह है, पंप है, ये सब देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको इससे ही ठीक हो जाएगा ना, आफ्टर सम टाइम आपको इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने बोला क्या फेंक रहा है ये लिटरली, लाइक इतना फेंक रहा है ये, जब इतनी सारी दवाइयों से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तो ये चूर्ण से क्या फ़र्क पड़ेगा। और उन्होंने बोला इतने का है बेटा, ले तो जा। तो मैंने बोला चल ले लेती हूँ, अब इतना किया तो और सही, मैंने ले लिया। पर मेरा बिल्कुल मन नहीं था पिलाने का, तो मैंने इतनी सारी दवाओं से ठीक नहीं हुआ, एक चूर्ण से क्या ठीक होगा, और गरम गरम पड़ा, अंदर क्या चीज़ डलती है वो भी नहीं पता, उस पैकेट में लिखा भी नहीं होता है ये सारी दवाओं में कि क्या डला है क्या नहीं डला है। तो बस लाइक क्या यार, क्या पिलाओ, खाली उसको नुकसान कर देगा, कोई साइड इफ़ेक्ट हो जाएगा और प्रॉब्लम में आ जाएगा। मैंने हस्बैंड से बोला, मेरे शौहर से बोला कि ऐसा ऐसा है, तो उन्होंने बोला जब इतनी दवा पिला रही है तो ये भी पिला दे, जब वो बोल रहा है कि इसका फ़ायदा नहीं तो नुकसान भी नहीं, तो कोई नुकसान नहीं होगा, नेचुरल दवाई तो है, पिला। अब उन्होंने हिम्मत दी, मन बिल्कुल नहीं था मेरा पिलाने का। देन मैंने इतना सा उसको शहद में मिक्स करके देती थी। फिर धीरे धीरे ना मुझे सब फ़र्क लगने लगा कि कंपैरेटिवली कम खांस रहे। फिर धीरे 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 फिर उसको पेट में दुखना, मतलब उसको गैस्ट्रो हो गया था, तो वो एडमिट हुआ उसी दौरान। और ये पंप की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, ना मुझे दवा की ज़रूरत पड़ी। तो आई थॉट जो मेडिसिन उसको चढ़ रही है, जो बॉटल की सही, तो आई थॉट कि उसमें भी कोई ऐसी मेडिकेशन हो कि जिससे इसकी खांसी में रिलीफ है, बुखार में या सर्दी में कुछ भी ऐसी मेडिकेशन आ रही होगी जिससे उसको रिलीफ है। तो मुझे किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ी ना, मैंने सिर्फ है ना 2 हफ्ते ये कंटिन्यू रखा था, ये त्रिकटु चूर्ण। तो उसमें फिर हॉस्पिटल में एडमिट हो गया वो, गैस्ट्रो हो गया, तो उसको हील करने के लिए तो होगा कुछ ऐसे ही दवा में दिया होगा शायद। फिर इतनी सारे दवा कंटिन्यू की, तो वही दवा चल रही थी, मुझे ये पिलाने की नौबत ही नहीं आई, उसको बिल्कुल खांसी का ठसका भी नहीं आया। वो फर्स्ट टाइम था कि पहले ही रात थी कि जो हम सुकून से सोते हैं हॉस्पिटल में, तो हॉस्पिटल में भी कोई सुकून से सो सकता है। फिर दैन हम लोग डिस्चार्ज हुए, और आफ्टर सम टाइम उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, बट मैं पिलाती थी कि दवा कंटिन्यू है, शायद इस वजह से मुझे ऐसा लग रहा हो। देन आफ्टर सम टाइम मैंने सारी दवाइयाँ बंद कर दी, मतलब जो भी डॉक्टर ने मुझे प्रिस्क्राइब की थी मैंने सब बंद कर दी। और मैंने ये 2 टाइम कंटिन्यू रखी, एक ये वाली दी थी और एक पानी में मिक्स करके पिलाने वाली दी थी। फिर हम हकीम के विज़िट पे हकीम से मिलने गए। ये तो वो अंकल ने जो वहाँ पे इंचार्ज थे, उन्होंने मुझे रेकमेंड किया था, बट वहाँ हकीम बैठते हैं एज अ डॉक्टर जैसा बैठते हैं, वैसे हकीम बैठते हैं वहाँ पे। फिर उन्हें पूरा बताया, रिपोर्ट्स दिखाई, उन्होंने देखा, उन्होंने बोला कि देख बेटा टेंशन मत ले, एलर्जी इट्स नॉर्मल थिंग, ठीक हो जाएगा। तो बस एक और त्रिकट वाली जो पानी में मिक्स करने वाली दवा थी ना, वो भी पिला। तो उसका अमाउंट मैंने एकदम, उन्होंने बोला कम करके पिलाना, उसमें ज़ाफ़रान होता है मिक्स, तो थोड़ा हैवी पड़ जाएगा नहीं तो मैंने पिलाई। मैजिकली 1 वीक में खांसी गायब, लिटरली खांसी गायब। और मैं लाइक यार, अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल करी, मतलब इतने टाइम से मैं जिस चीज़ के लिए भाग रही थी
फाइनली ठीक हो गया। देन वो पानी वाली दवा मैंने बंद कर दी क्योंकि वो काफ़ी गर्म थी। तो उन्होंने बोला था जब ठीक होने लगे ना तब वो बंद कर देना और फिर मेरे को चेकअप कराना। फिर चेकअप कराने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि वो टर्न करके यही देते। और 3 का 2 चूर्ण मैंने चालू रखा था एक टाइम, मतलब 2 टाइम से मैं स्किप हुई एक टाइम पे। और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आहिल को खांसी की प्रॉब्लम ख़त्म हो गई क्योंकि मैंने सारी चीज़ों पे रोक लगा रखा था, जैसे चॉकलेट है, आइसक्रीम है, दूध के सारे प्रोडक्ट्स, दही है, पनीर है, दूध है, सब कुछ बंद था उसका। और मैं कोशिश कर रही थी कि उसको कुछ हेल्दी डाइट दूँ क्योंकि ये सब बंद हो गया, प्रोटीन वगैरह कैसे मिलेगा। तो जो जो चीज़ बाकी सब अलाउड है उसको खाने में, बस ये 4-5 चीज़ें उसको अलाउड नहीं है खाने में, तो वो बंद कर दिया। अब चॉकलेट और आइसक्रीम के बिना बच्चा कितना क्रेविंग करता है ना, तो मैं कभी कभी खिलाती हूँ। और अभी तो हमारे साइड काम चल रहा है, उस वजह से उसको डस्ट जाता है तो खांसी फिर से थोड़ी बहुत होती है, बट पहले से बहुत बहुत राहत है। इसलिए थोड़ा हमने ना नेचुरल चीज़ों को एकदम छोड़ दिया है, जैसे गुड फॉर नथिंग। नहीं, ऐसा मत करो। आप अगर डॉक्टर के पास जा रहे हो तो आप थोड़ी, अगर आपकी जगह पे अवेलेबल है, मैं आपको सजेस्ट करूँगी अगर आप सूरत में हो तो नेचर्स लैब और हकीम जीजी में काफ़ी बीमारियों की दवाइयाँ मिलती हैं, तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। और भी सब जगह कुछ ना कुछ ऐसा नेचुरल वाला चीज़ दुकान शॉप होगी, आप वहाँ पे बात करके या उनके कोई इंचार्ज हो या कोई हेड जो बैठता हो जो सजेस्ट करता हो उनसे बात करके उस दवाइयों के साथ वो दवा कंटिन्यू रखें क्योंकि फ़र्क पड़ता है। और मेरे केस में मुझे फ़र्क पड़ा है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं ये चीज़ आपसे शेयर करूं क्योंकि क्रॉनिक कफ एक ऐसी चीज़ हो गई है बच्चों में कि ये बहुत सारे बच्चों को तकलीफ़ हो गई है। और आई नो माँ बाप का पेन क्या होता है और कैसे बेचारे भागते हैं अपने बच्चों के लिए। और फिर उसके बाद काफ़ी लोगों ने मुझे बोला आहिल बहुत पतला हो गया, खिलाती नहीं है। नहीं, मैं नहीं खिलाती, मैं मेरे बच्चे को भूखा रखती हूँ। अरे हद है यार, कौन माँ नहीं खिलाएगी अपने बच्चे को खाना? इतना सारा वो हैंडल कर कर आ रहा है तो तुम कैसे सोच सकते हो कि उसका बॉडी शॉडी एकदम फुल तगड़ा हो जाए? नहीं ना, एक टाइम लगता है। एक चीज़ से वो इतना खांसी, इतने ब्लड रिपोर्ट्स, इतने डॉक्टर के धक्के, हॉस्पिटल में एडमिट होना, 2 से 3 बार वो एडमिट हो चुका था अलग अलग रीजंस की वजह से। तो कैसे बच्चे को वो बिल्डअप होगा, कैसे वो मोटा होगा? थोड़ा दिमाग लगा के सोचें यार। तो ऐसे बोलने वाले लोग हैं ना, बोलते ही रहेंगे, वो चुप नहीं होंगे। आपके पास सिर्फ 2 ऑप्शंस हैं, या तो आप सब्र करें या तो उल्टा जवाब दे दें। ये 2 ऑप्शंस हैं। सब्र करोगे, आने वाले वक्त में उन्हें पता चलेगा कि उन्होंने क्या बोला, लेकिन हमारा दिल तो हर्ट हो गया ना। कोई नहीं, हमारे बच्चे के लिए आसानी रहेगी, हमारी तकलीफ़ों में आसानी रहेगी, हमें अल्लाह तकलीफ़ों से शिफा, बीमारियों में शिफा देगा। दैन जिनके भी बच्चे बीमार हैं उनके लिए दुआएं है कि अल्लाह उन्हें जल्द से जल्द शिफा दे, उनको राहत दे क्योंकि नहीं देखा जाता है। एंड मैं तो लास्ट बोलती हूँ कि अल्लाह ने एक फ़रिश्ता भेजा था और मेरे बेटे को क्या बोलते हैं, तकलीफ़ ख़त्म हुई इस चीज़ की। तो उन्होंने घर में एक दवाई बना के दी मुझे। दिस इज़ ऑल्सो पाउडर, लाइक अ पाउडर दिस। सो ये एकदम थोड़ा मुंह पे हाफ टीस्पून टाइप डायरेक्ट फाँकना होता है और उस पर पानी पी लो क्योंकि बच्चा डायरेक्ट फाँक नहीं सकता ना, उसको चिपक जाएगा। तो ये मैंने थोड़ा टाइम, ये बहुत इफ़ेक्टिव दवा है, इससे भूख बहुत लगती है, बच्चा अच्छा प्रॉपर खाना खा लेता है, खांसी में भी काफ़ी फ़र्क था, इम्यूनिटी बूस्ट करता है, जीजू का ऐसा कहना है। और मैंने नोटिस भी किया है कि आहिल के कंपैरेटिवली आहिल इतना नहीं खा पाता था, बट अब माशाल्लाह उसका डाइट सही हो गया है पहले से। बट उसने दवा छोड़ दी क्योंकि उससे फाँका नहीं जाता, उसको कड़वी लगती है। तो होप तो अभी ये दवाइयाँ जो 3 का 2 चूर्ण है, अगर आपको क्रॉनिक कफ है, ड्राई कफ या है तो आप मेरे हिसाब से आप सजेशन लें जहाँ पर ये मिलता है। और आप आधी चम्मच या बड़े बड़े भी पी सकते हो और बच्चे भी। तो आप पहले सजेशन ले लें, किसी से पूछ लें जो क्या बोलते हैं, जैसे डॉक्टर्स होते हैं ना प्रिस्क्रिप्शन देते हैं, वैसे हकीम या ऐसे किसी से
पूछ लें जिनको ये चीज़ की ज़्यादा नॉलेज हो, तो आप पिला सकते हैं। इट्स वेरी अफेक्टिव। प्लीज़, मैं जो बोल रही हूँ और आप डायरेक्ट नोट करके मत पिला देना। आप पहले पूछ लेना, सजेशन ले लेना और फिर आप ट्राई कर सकते हैं। सो दिस इज़ माई स्टोरी। वर्स्ट डे ऑफ माई लाइफ, डेज ऑफ माई लाइफ। पूरा रमज़ान बिना खाए, मतलब सब बनाते थे, उसको खांसी शुरू हो जाती थी रोज़ा खोलने के टाइम पे, और हम सब हाथ रोक लेते थे। तो हम बहुत हार्ड टाइम से निकले हैं। तो अब बोलते हैं ना कि हर चीज़ का एक वक्त होता है, हर चीज़ का एक मुकर्रर टाइम होता है, वो चीज़ पे वो चीज़ होनी है, आप कुछ नहीं कर सकते। बेस्ट अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से शिफा मांगे, अल्लाह से सब्र मांगे और दुआ करें कि आपकी ये तकलीफ़ कम हो जाए, ख़त्म हो जाए, सब ठीक हो जाएगा आफ्टर सम टाइम। हमारे बच्चे अगर पतले हैं तो जवान होंगे, जब बड़े होंगे तब अच्छे हैंडसम भी हो जाएंगे। अगर हमारे बच्चे काले हैं तो क्या हुआ यार, अच्छा स्किन टोन, नो मैटर, टेंशन नहीं लो, अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाओ लिखाओ और ये सारी बातों का प्रेशर अपने बच्चों पे ना आने दो, क्योंकि ये है ना इंसान को दबा देता है, अंदर से झिझोड़ देता है, क्योंकि बच्चा भी समझदार होता है, वो समझता है। खैर, सो मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी। सो ये है मेरे एक्सपीरियंस जो मैंने आपके साथ शेयर किया है, और हो सकता है कि आप भी इन चीज़ों से गुज़र रहे हो तो आपको थोड़ी हेल्प मिल जाए। एंड अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो या अच्छा लगा हो तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब माय चैनल एंड कमेंट डाउन, शेयर एंड कमेंट, सब्सक्राइब। एंड नाउ मेरा आइल माशाल्लाह हेल्दी हो गया, सो नो इश्यूज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।